वाली ये भी अच्छी मोटर है और ये चैना मोटर है जो आम मार्केट में सेल हो रही है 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 ये कॉपर वाली और ओरिजिनल बहुत ज्यादा है और ये ये इसको मैं स्टार्ट करने लगा। ये अच्छा भला लगा रही है है बड़ी मोटर की तरह प्रेशर आपके सामने है। इस इसकी हम फेल चेक कर ले वालेकुम मैं हूं अमर अठाड़ वाला उम्मीद है अल्लाह ताला के फजल करम से आप सब खैरियत से होंगे आज की हमारी जो वीडियो है वो इन तीन मोटरों के ऊपर है आज मैं आपको दिखाऊंगा कौन सी मोटर कितने पेयर लेती है तो कहीं आपके एयर कूलर में ये मोटरें लगी हुई हैं आपके बिल का ज़्यादा तो नहीं कर रही आप सप्लाई पर चला रहे हैं तो अपना नुकसान तो नहीं कर रहे अगर सोलर पर चला रहे हैं तो क्या आपका अपने सोलर का नुकसान तो नहीं कर रहे आज आपको मुकम्मल तफसील बताऊंगा इन इन मोटरों के अंपेयर चेक करवाऊंगा इनकी हवा इनका प्रेशर चेक करवाऊंगा यह मेरे पास एक सिल्वर वाले पर है जो इस्तेमाल करूंगा जो प्लास्कट कर वाले होते हैं वो शोर करते हैं इसलिए मैंने ये इस्तेमाल किए ताकि वीडियो में आपको अच्छी तरीके से समझ आ जाए ये ब्लेड लगा के ये पर लगा के आपको मुकम्मल रिव्यू दूंगा इन मोटरों का ये मेरे पास एक मोटर है रेडिएटर वाली मोटर है बड़ी मोटर है ठीक है और ये सात सौ पचहत्तर आम वाली मोटर है चैना की बैरंग वाली ये भी अच्छी मोटर है और ये बिलीनो चैना मोटर है जो आम मार्केट में सेल हो रही है ये कॉपर वाली है और ओरिजिनल है एक फेक चल रही है सिल्वर वाली वो बेकार है ये ओरिजिनल है और कॉपर वाली मोटर है इन तीनों के आपको अंपेयर चेक करवाता हूं पहले आपको बगैर पर के चेक करवाऊंगा उसके बाद पर के ऊपर इनके आपको को अंपेयर चेक करवाता हूँ कि ये लोड पे कितने लेती है तो बिना टाइम वेस्ट किए चलते हैं अपनी वीडियो की तरफ वीडियो स्टार्ट करने से पहले छोटी सी रिक्वेस्ट है चैनल को सब्सक्राइब वीडियो को लाइक

इसकी आपने टेस्टिंग कर ली अब इसके ब्लेड के ऊपर भी इसके लोड चेक करेंगे ये हमारे पास आ गया बिलीनो अब बिलीनो की टेस्टिंग हम कर लेते हैं कि बिलीनो मोटर हमारी खाली कितने पेयर लेती है और लोड पर कितने पेड़ लेगी तो इसकी भी मैं आपको टेस्टिंग करवा देता हूँ ये थोड़ा सा झटका लेगी ये देखें ये इसकी आप लाइव टेस्टिंग कर सकते हैं ये खाली एक शरिया नौ ले रही है खाली लोड के बगैर एक शरिया नौ से आठ पेयर ले रही है अब आपको रेडिएटर वाली मोटर का रिव्यू भी दिखा देता हूँ वो कितने अंपेयर लेती है उसके बाद इनके ऊपर ब्लेड लगाऊंगा इनकी हवा चेक करवाऊंगा और इनके आपको वो अम्पेयर भी चेक करवाऊंगा जो लोड के ऊपर ये ले रही है ये मोटर बहुत ही पायेदार और लाइफ टाइम चलने वाली मोटर है इसके अंपेयर भी आपको चेक करवाते दिखने में तो ये बहुत बड़ी है और देखते हैं ये कितना खर्चा करती है ये मोटर भी स्टार्ट हो चुकी है इसकी अंपेयर भी आप चेक कर सकते हैं ये दो इशारिया शरिया छत्तीस अंपेयर ले रही है दो शरिया छत्तीस अंपेयर ले रही है बगैर लोड के तो इन तीनों मोटरों की आपको आप लोड के ऊपर भी मैं अंपेयर चेक करवाता हूं तो आप ये देखें इनशाला आपको बहुत ही फायदा होने वाला है ये मोटर दो शरिया चालीस हम के राउंड बोण ये ले रही है ये भी ये इशारिया के कुछ ले रही है और ये वाली तो बहुत कम ले रही है अब इनकी हवा और इनका प्रेशर आपको चेक करवाता हूं कि आया कि हमें कौन सी मोटर इस्तेमाल करनी चाहिए कौन सी हमारी मोटर लाइफ टाइम चलती है और कौन सी मोटर हमें ज़्यादा खर्चे की तरफ ले जा रही है कौन सी मोटर हमारा खर्चा बचा रही है अगर लाइफ टाइम चलानी है तो ये मोटर लगानी पड़ेगी अगर आपने ईजिली नॉर्मली चलानी है तो ये मोटर आम मार्केट में लग रही है अगर आपने थोड़े वक्त के लिए चलाना है तो ये भी मोटर

ये लोड के ऊपर आपको इसकी अम्पेयर चेक करवाता हूँ ये देखें ये हमारी ब्रीनो मोटर चल चुकी है ये तो इसका विंड प्रेशर बहुत ज़्यादा है बहुत ज़्यादा इसका विंड प्रेशर है और इसकी अम्पेयर चेक कर लें ये इस वक्त छः अशारिया अस्सी अम्पेयर ले रही है इसी वक्त छः अशारिया अस्सी अम्पेयर ले रही है ये छे शहरिया अस्सीम पेयर ले रही थी इसके बाद आपको इस मोटर की टेस्टिंग करवाता हूं उसके बाद सात सौ पचहत्तर वाले की भी करवाऊंगा ये छे शहरिया अस्सी पेयर ले रही है बिलिनो लोड के ऊपर इन ब्लेड के साथ जिस तरह के मैंने पहले बिलीनों का आपको रिव्यू दिया है इसी तरीके से ये रेडिएटर वाली बड़ी मोटर मैंने लगाई है अब इसके आपको चेक करवाता कितने ले रही लोड के ऊपर खाली तो आपने इसको देख लिया ये दो पेयर ले रही थी अब इसके लोड के ऊपर आपको इसके अंपेयर चेक करवाता हूँ ये देखो इसकी हवा भी बहुत ज्यादा है और ये देखो ये अंपेयर ले रही है सात सात सातारिया पच्ची ये सातारिया पच्चीस अम्पेयर ले रही है ठीक है।, है जिस तरीके से बलिनों के आपको चेक करवाई इसी तरीके आपको इसके भी मैंने चेक करवाई सात शारिया पच्चीस ले रही है लोड के ऊपर हालांकि ये मोटर बड़ी है लेकिन अंपेयर ये बिल्कुल बहुत थोड़े ले रही है अपने हिसाब के ये हवा भी इसकी बहुत ज्यादा है इसका विंड प्रेशर भी बहुत ज्यादा है तो आप, आपको इस आपको बिलीनो का रिव्यू दिया मोटर का रिव्यू दिया है आपको ये डी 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 हवा आपको खुद प्रेशर बताएगा आपने पहले भी वीडियो में देख लिया इसको भी आप देखें इंशाल्लाह आपको पता चल जाएगा कि विंड प्रेशर किसका ज्यादा है ये देखे ये आप इसको मैं स्टार्ट करने लगा हूँ ये अच्छा भला झटका लगा रही है बड़ी मोटर की तरह प्रेशर आपके सामने है है इस वक्त ही जो ही ले ये ले रही है। इन के उपर, ले रही, है। ये ले रही है। इन के आया के इन ब्लेड के ऊपर हवा इन जैसी दे रही है लेकिन अम्पेयर ये भी सात ले रही है तो फिलहाल कम पेयर ले रही थी ये बिलिनो रेडिलेटर वाली ले रही है सात अंपेयर लेकिन ये लाइफ टाइम चलने वाली है इसके अंदर बहुत ज्यादा कॉपर है तो मैं तो आपको रिकमेंड करूंगा कि आपको ये कंपेयर नहीं देखना चाहिए इसको लेना चाहिए ये थोड़ी लाइफ है इसकी ये थोड़ी देरी चलती है और जल जाती है इसकी लाइफ बहुत ज्यादा है ये रेडिएटर वाली जापानी मोटर है किया गाड़ी की ये मोटर है तो ये लगाएंगे तो इन आपका एयर कूलर लाइफ टाइम चलता रहेगा अगर मार्केट के लिहाज से इस्तेमाल करें तो ये लगा लें अगर आपने आर्जी तौर पर इस्तेमाल करनी है तो ये भी मोटर आपका गुजारा कर जाएगी लेकिन ये छोटे एयर कूलर में बहुत ही फायदेमंद साबित हो सकती है छोटे कूलर में लगाए थोड़ा करंट लेगी ये ब्लेड बहुत बड़े इसकी वजह से ये एम्पेयर ज्यादा ले रही है अगर छोटे ब्लेड लगाएंगे तो ये एम्पेयर बिल्कुल थोड़े लेगी ये बड़े एम्पेयर ले रही इस वजह से क्योंकि इसके बड़े एम्पेयर लेने के मकसद ये है कि इसके ब्लेड जो बड़ा है सिल्वर वाला ये मैंने लगाया भारी वाला ब्लेड है प्लास्टिक वाला नहीं लगाया क्योंकि वो शोर भी करता है वो उसका हवा का प्रेशर भी थोड़ा है तो आप बेहतर है तो ये मोटर लगाएं अगर आपको नहीं मिल रही मार्केट में तो ये लगा सकते हैं अगर आपने गुजारा करना है तो ये मोटर भी आप लगा सकते हैं ये भी इंशाल्लाह अच्छा खासा चल जाएगी इसके अंदर बैरंग होता है अच्छी क्वालिटी की यह मोटर है आपने समय तो लिया है ये सात ले रही है ये छः ले रही है और ये भी तकरीबन सात अंभीर ले रही है तो ये तीनों वीडियो आ, मोटरों की आपने वीडियो देख ली है इंशाल्लाह आपको समझ आ चुकी होगी अगर कोई भी आपको इशू आ रहा हो आपको समझ नहीं हो तो मेरे साथ व्हाट्सएप पर कर सकते हैं व्हाट्सएप नंबर स्क्रीन के ऊपर चल रहा है तो उम्मीद है ये वीडियो आपको पसंद आई होगी अगर वीडियो पसंद आई हो वीडियो को लाइक सा कमेंट करना है और जनाब मेरी कमेंट आप लाजमी किया करें मिलते हैं कि नहीं वीडियो के साथ अमर अठाड़ वाला को दें इजाजत अल्लाह हाफिज